फ्री रहिए, बॉडी रिलैक्स, दर्द नहीं होगा। सांस ले लो, जोड़ दो। फिर चलो, एकदम फ्री रखिए। ठीक हो जाइए। सांस लेके जोड़ दिए। उल्टा हो जाएगा। उल्टा हो जाइए। उल्टा। ठीक है, फेस उसमें देखिए। एकदम फ्री रहेगी बॉडी, ठीक है। दर्द नहीं होगा है। ठीक। आवाज आया? ठीक है, लूज कर दिए। बॉडी फ्री रखिए आप, एकदम फ्री। ठीक है, लूज एकदम फ्री है। कहाँ से आवाज आया बताइए। बैठ जाइए। कहाँ से आवाज आया आपका? आवाज कहाँ से आया? यहाँ से आया, यहाँ से और ये यहाँ पर वहाँ से भी आया। ठीक है, पाउस तरफ डाल लीजिए आप। ठीक है, इधर देखो मेरा तरफ, हाथ ऐसे लॉक कर दीजिए। ठीक है, खोलो मत है, खोलो मत, हाथ खोलो मत, सो जाए सीधा, हाथ खोलो मत। ठीक है, ऊपर देखो, ऊपर देखो, ऊपर। बस, सांस ले लो, ठीक है, आ जाइए इधर। ठीक है, आइए इधर, आइए, नहीं हो गया, आगे आ जाइए आप, इधर आ जाइए। कौन सी टीम हो गया, स्मार्ट हो गया। ठीक है, हाथ लो करो, अंगूर उठा देगा। ठीक है, सीधा। ठीक है, आ जाइए बेड के ऊपर, खड़ा रहिए बेड के ऊपर। ठीक है, हाथ उठाइए, लो कर दीजिए, हाथ इधर रखिए, लो कर दीजिए। बस, अभी हो गया। ठीक है, सीधा रखिए, बस। ऐसे चिप्पू करते थे, ऐसे झुकते थे ना, बॉल मारते थे, ऐसे झुक के दर्द देता था। अभी ठीक है, फिट हो गया। ऐसा बस।
कैसे गिर गए आप? गिरे ना, ऐसे ऐसे खेलते हैं ना हाँ। बॉल, ऐसे बॉलिंग करते हैं ना, ऐसे दर्द देता ठीक है, अभी दर्द है? नहीं है। बॉल थोड़ा फेंकने का तो देखो, बॉल फेंकने का जैसे ऐसे करते थे ना, ऐसे मारते थे ना, यहाँ पर ऐसे दर्द होता था। अभी दर्द नहीं है ना? नहीं है। फिट हो गया? हाँ। ठीक है, ठीक है। पता हुआ